मैं इसी मेरा नाम गौतम गुप्ता है। लास्ट टाइम जैसे कि ओप्पो ने Find X9 लॉन्च किया था, उसको कंपनी ने सक्सेसफुल मॉडल बनने के बाद ओप्पो ने फिर से एक बार ओप्पो का Find X9s लॉन्च किया है। इसे आप देख सकते हैं 7025 mAh की बैटरी पर लॉन्च हुआ है और जिसमें आपको सीपीयू देखने को मिल रहा है 9500 और इसमें सुपर बूस्ट चार्जिंग के साथ है। इसकी प्री बुकिंग स्टार्ट हो चुकी है। आप अपने नियरेस्ट स्टोर परफेक्ट टेलीलिंक्स पे आ सकते हैं और इससे रिलेटेड जितने भी ऑफर चल रहे हैं उसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। थैंक यू।